दिस वीडियो इज पावर्ड बाय rummy-circle.com। दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छा कार्ड गेमिंग वेबसाइट है और हम यहाँ पर मैच खेलकर पैसे अर्न कर सकते हैं और इस वेबसाइट में सारे टर्म्स एंड कंडीशन आपको देखने को मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप यहाँ रजिस्टर करते हैं तो आपको 2000 रुपये बोनस देखने को मिल जाता है और आप इसी पैसे से गेम प्ले कर सकते हैं। अगर आप गेम में जीतते हैं तो आप विड्रॉ भी कर सकते हैं, खुद के पैसे लगाकर भी आप गेम खेल सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर रजिस्टर करें, चेक डिस्क्रिप्शन फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं हमारा चैनल रावली इन्फोटेक। और आज के वीडियो में हम यहां पर बताने वाले हैं कि बहुत सारे बग्स जो आपके फोन में आ चुका है और आप लोगों ने कमेंट किया है, जैसे कि Redmi Note 5 Pro, Redmi Note 6 Pro, इसके अंदर आपको साउंड का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, उसे कैसे दूर किया जाए। और इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि यहाँ पर बीटा अपडेट के अंदर डार्क मोड का एक बग्स वाला फीचर भी आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ MIUI 11 का सपोर्ट आपको किन डिवाइस के अंदर देखने को मिल जाता है, वो सारा जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर दूंगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और सबसे पहले बात करते हैं कि यहाँ पर 10.2.1.0 का अपडेट अभी भी Redmi Note 5 Pro में देखने को मिल रहा है और यहाँ पर बहुत सारे अपडेट के बाद यहाँ पर बग्स आपको देखने को मिल जाता है। जो सबसे मेजर वाला बग्स है वो है आपका शटर स्पीड कैमरा का हो गया है स्लो। साथ ही साथ यहाँ पर आपके वाईफाई कभी कभी यहाँ पर प्रॉब्लम कर रहा है और यहाँ पर साउंड का जो प्रॉब्लम है वो सबसे ज्यादा है, यानी कि आपका साउंड जो है वो डिक्रीज हो जाता है जैसे ही आप यहाँ पर कोई भी सॉन्ग को प्ले करते हो। तो आज मैं इसी सारे चीजों का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। बहुत ही आसान सा मतलब कि सोल्यूशन है, आप लोगों में से कई को पता भी होगा, अगर नहीं पता है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर वाईफाई के प्रॉब्लम के लिए आप अपने फोन को हार्ड रीसेट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं सैंपल साउंड, जिसमें मैं यहाँ पर आपको सुना रहा हूँ कुछ ऑडियो। तो फ्रेंड्स, मैंने ये अपने फ़ोन में अप्लाई किया हुआ है। आप जो साउंड सुन रहे थे ये मैंने यहाँ पर फिक्स करने के बाद ये साउंड को चलाया है और पहले के Redmi Note 5 Pro में जो साउंड था उससे काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। तो आपको करना क्या है इसके लिए, तो सबसे पहले सेटिंग में जाना है, वहाँ पर आपको इंस्टॉल्ड ऐप्स दिखेगा और इंस्टॉल्ड ऐप्स में आपको यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आपको यहाँ पर जो भी आप म्यूजिक प्लेयर का जो भी आप ऐप यूज़ करते हैं उसको आप देख पाएंगे। उसके नीचे 3 ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर डाटा के नीचे आपको क्लियर ऑल डाटा कर देना है। अगर आपका कैमरा का शटर स्पीड भी ऐसे स्लो हो गया है तो आपको कैमरा के सेक्शन में जाना है और यहाँ पर क्लियर डाटा में आपको ऑल डाटा को क्लियर कर देना है, जिससे आपके सारे जो कैशे मेमोरी है वो भी आपको डिलीट होता हुआ दिख जाएगा। उसके बाद से आपका शटर स्पीड भी बहुत ही सही हो जाएगा और जो साउंड है वो भी आपको इंक्रीज होता हुआ दिख जाएगा। यहाँ पर मैंने 2-3 फोन के अंदर किया है, पोको में किया, मैंने Redmi Note 6 Pro में किया है, Redmi Note 5 Pro में किया है। मुझे इतना पता है कि अगर पहले साउंड 80% था तो आपको 100% साउंड देखने को मिल जाएगा। उतना ज़्यादा तो रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलता है, लेकिन आप अगर ये जो है ट्रिक्स इसे आप अगर करते हो अप्लाई तो आपको इतना समझ में आएगा कि आपका साउंड जो है वो इंक्रीज हो जाता है। साथ ही साथ अगर कैमरा का शटर स्पीड आपका स्लो वर्क कर रहा है तो यहाँ पर आप इस ट्रिक को अप्लाई करोगे तो यहाँ पर ये भी बहुत ही फास्ट करेगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने वहां पर भी इसे क्लियर कर दिया था। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है आपके स्पीकर के सेक्शन में तो आप यहाँ पर नियरेस्ट के MI का सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हो। और मैंने जैसे इसे क्लियर किया उसके बाद कि आप सैंपल ऑडियो को सुन सकते हो और आप समझ सकते हो कि इसका साउंड जो है वो कितना इंक्रीज हो जाता है। तो ये रहा इसका सैंपल ऑडियो फुल साउंड के साथ। तो फ्रेंड्स, आपने सिंपल ऑडियो सुन लिया और आप डिफरेंस भी देख सकते हो। हालांकि मैंने कहा कि मैं इसे पहले भी क्लियर कर चुका हूं और मेरा साउंड पहले थोड़ा सा स्लो था, तो अभी मुझे ठीक ठाक मतलब कि समझ में आ जाता है। पहले ऐसा होता था कि जैसे ही आप साउंड को प्ले करते थे तो आफ्टर 10 मिनट्स के बाद आपका साउंड जो है अपने आप वो स्लो हो जाता था, लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है। अब दूसरी बात ये करते हैं कि MIUI 11 का सपोर्ट किस डिवाइस के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा और रेडमी का यहाँ पर एक नया बीटा अपडेट आपको देखने को मिल जाता है Redmi Note 5 Pro के लिए, जो
कि पहले था 9.2.11, उसके बाद था 9.2.14, उसके अंदर आपको डार्क मोड का सपोर्ट बग्स के रूप में देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर फाइनली बात कर लेते हैं लिस्ट ऑफ Xiaomi डिवाइसेस गेटिंग MIUI 11 अपडेट लीक्स। तो यहाँ पर एक नया वेबसाइट है चाइना का जिसके अंदर से ये सारा इन्फॉर्मेशन निकल कर आया है और इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने वीडियो भी बनाया है कि ये सारे जो हैंडसेट है इसको MIUI 11 का सपोर्ट देखने को मिल सकता है। तो इस लिस्ट में आप देख सकते हैं कि बहुत सारे डिवाइस है, चाइना का जो भी डिवाइस है, मी सीरीज का बहुत सारा डिवाइस के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, रेडमी सीरीज का बहुत सारा डिवाइस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यही इन्फॉर्मेशन है MIUI 11 के लिए। उम्मीद है कि आपको सारा इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप ऐसे हमारा चैनल रवनी इन्फोटेक।